अब सो जाओ लेकिन फोन मत काटना, हमको तुम्हारा सांस सुनना है। यही सब मतलब जो लड़कावा लड़कियां सब जो है उसके वजह से जियो का रिचार्ज महंगा हो गया। आप सब बोल रहे हैं महंगा हो गया महंगा। सांस सुनने का कौन जरूरत था जी? इस सांस से कौन तुम फील ले लेता था? हैं? लो सुनो सांस, मतलब कुछ हो रहा है। पागल सब कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।